हे बच्चों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको बताऊंगी पशु, पक्षी, शरीर के अंग, फल, सब्जी के नाम, अंग्रेजी और हिंदी में फोटो और स्पेलिंग के साथ। पशु, पक्षी, शरीर के अंग, फल, सब्जी के नाम जानने के लिए मेरे साथ बने रहे। LION लायन। बच्चों, लायन को हिंदी में क्या कहते हैं? शेर। TIGER टाइगर। बच्चों, टाइगर को हिंदी में क्या कहते हैं? चीता। FOX फॉक्स। बच्चों, फॉक्स को हिंदी में क्या कहते हैं? लोमड़ी। WOLF वुल्फ। बच्चों, वुल्फ को हिंदी में क्या कहते हैं? भेड़िया। DEER डियर। बच्चों, डियर को हिंदी में क्या कहते हैं? हिरन। BEAR बैर। बच्चों, बैर को हिंदी में क्या कहते हैं? भालू। ELEPHANT एलिफेंट। बच्चों, एलिफेंट को हिंदी में क्या कहते हैं? हाथी। JACKAL जैकल। बच्चों, जैकल को हिंदी में क्या कहते हैं? सियार। LEOPARD लेपर्ड। बच्चों, लेपर्ड को हिंदी में क्या कहते हैं? तेंदुआ। STAG स्टैग। बच्चों, स्टैग को हिंदी में क्या कहते हैं? बारहसिंगा। ZEBRA ज़ेब्रा। बच्चों, ज़ेब्रा को हिंदी में क्या कहते हैं? जिराफ। RHINOCEROS राइनोसरस। बच्चों, राइनोसरस को हिंदी में क्या कहते हैं? गैंडा। RABBIT रैबिट। बच्चों, रैबिट को हिंदी में क्या कहते हैं? खरगोश। GORILLA गोरिल्ला। बच्चों, गोरिल्ला को हिंदी में क्या कहते हैं? वनमानुष। CHAMELEON कमीलियन। बच्चों, कमीलियन को हिंदी में क्या कहते हैं? गिरगिट। CHIMPANZEE चिंपैंजी। बच्चों, चिंपैंजी को हिंदी में क्या कहते हैं? चिंपाजी। MONGOOSE mongoose। बच्चों, mongoose को हिंदी में क्या कहते हैं? नेवला। KANGAROO कैंगरू। बच्चों, कैंगरू को हिंदी में क्या कहते हैं? कैंगरू। OCTOPUS ऑक्टोपस। बच्चों, ऑक्टोपस को हिंदी में क्या कहते हैं? ऑक्टोपस। ईल बच्चों, ईल को हिंदी में क्या कहते हैं? बाम मछली। DOLPHIN डॉल्फिन। बच्चों, डॉल्फिन को हिंदी में क्या कहते हैं? डॉल्फिन। SHRIMP श्रिम्प। बच्चों, श्रिम्प को हिंदी में क्या कहते हैं? झींगा। WHALE व्हेल। बच्चों, व्हेल को हिंदी में क्या कहते हैं? व्हेल। SEAL सील। बच्चों, सील को हिंदी में क्या कहते हैं? सील। SQUID स्क्विड। बच्चों, स्क्विड को हिंदी में क्या कहते हैं? स्क्विड। CLAM क्लैम। बच्चों, क्लैम को हिंदी में क्या कहते हैं? क्लैम।
C-R-A-B crab, बच्चों crab को हिंदी में क्या कहते हैं? केकड़ा। O-R-C-A ओका, बच्चों ओका को हिंदी में क्या कहते हैं? ओरका। W-A-L-R-U-S walrus, बच्चों walrus को हिंदी में क्या कहते हैं? वालरस। S-E-A-L-I-O-N sea lion, बच्चों sea lion को हिंदी में क्या कहते हैं? जलबाघ। T-U-R-T-L-E turtle, बच्चों turtle को हिंदी में क्या कहते हैं? कछुए। F-R-O-G frog, बच्चों frog को हिंदी में क्या कहते हैं? मेंढक। A-L-L-I-G-A-T-O-R alligator, बच्चों alligator को हिंदी में क्या कहते हैं? घड़ियाल। Hippopotamus hippopotamus, बच्चों hippopotamus को हिंदी में क्या कहते हैं? दरियाई घोड़ा। O-T-T-E-R otter, बच्चों otter को हिंदी में क्या कहते हैं? ऊदबिलाव। C-A-T-F-I-S-H catfish, बच्चों catfish को हिंदी में क्या कहते हैं? कैटफिश। C-O-W cow, बच्चों cow को हिंदी में क्या कहते हैं? गाय। B-U-F-F-A-L-O buffalo, बच्चों buffalo को हिंदी में क्या कहते हैं? भैंस। G-O-A-T goat, बच्चों goat को हिंदी में क्या कहते हैं? बकरी। S-H-E-E-P sheep, बच्चों sheep को हिंदी में क्या कहते हैं? भेड़। O-X ox, बच्चों ox को हिंदी में क्या कहते हैं? बैल। H-O-R-S-E horse, बच्चों horse को हिंदी में क्या कहते हैं? घोड़ा। D-O-N-K-E-Y donkey, बच्चों donkey को हिंदी में क्या कहते हैं? गधा। D-O-G dog, बच्चों dog को हिंदी में क्या कहते हैं? कुत्ता। C-A-T cat, बच्चों cat को हिंदी में क्या कहते हैं? बिल्ली। M-O-N-K-E-Y monkey, बच्चों monkey को हिंदी में क्या कहते हैं? बंदर। C-A-M-E-L camel, बच्चों camel को हिंदी में क्या कहते हैं? ऊंट। R-A-T rat, बच्चों rat को हिंदी में क्या कहते हैं? चूहा। A-P-E ape, बच्चों ape को हिंदी में क्या कहते हैं? लंगूर। P-I-G pig, बच्चों pig को हिंदी में क्या कहते हैं? सुअर। Y-A-K yak, बच्चों yak को हिंदी में क्या कहते हैं? याक। S-Q-U-I-R-R-E-L squirrel, बच्चों squirrel को हिंदी में क्या कहते हैं? गिलहरी। B-U-L-L bull, बच्चों bull को हिंदी में क्या कहते हैं? सांड। H-A-I-R
hair. Hair means baal. E Y E I means aankh. EYEBROW eyebrow. Eyebrow means bhaw. TONGUE tongue. Tongue means jeeb. FACE face. Face means chehra. MOUTH mouth. Mouth means muh. TEETH teeth. Teeth means dant. LIPS lips. Lips means hont. CHEEK cheek. Cheek means gal. NOSE nose. Nose means naak. FOREHEAD forehead. Forehead means matha. SHOULDER shoulder. Shoulder means kandha. STOMACH stomach. Stomach means pet. THROAT throat. Throat means gala. LEG leg. Leg means tongue. HAND hand. Hand means haath. EAR ear. Ear means kan. THUMB thumb. Thumb means angutha. FINGERS fingers. Fingers means ungli. PALM palm. Palm means hatheli. BONE bone. Bone means haddi. BEARD beard. Beard means dadhi. KNEE knee. Knee means ghutna. NECK neck. Neck means gardan. MOUSTACHE mustache. Mustache means mooch. WRIST wrist. Wrist means kalai. LITTLEFINGER little finger. Little finger means choti ungli. RINGFINGER ring finger. Ring finger means anamika. NAIL nail. Nail means nakhun.
fist. Fist means मुट्ठी. elbow. Elbow means कोहनी. brain. Brain means मस्तिष्क. eyelid. Eyelid means पलक. heart. Heart means हृदय. heel. Heel means साड़ी. chest. Chest means छाती. arm. Arm means बांग. potato. बच्चों, potato को हिंदी में क्या कहते हैं? आलू. peas. बच्चों, peas को हिंदी में क्या कहते हैं? मटर. tomato. बच्चों, टमाटो को हिंदी में क्या कहते हैं? टमाटर. brinjal. बच्चों, ब्रिंजाल को हिंदी में क्या कहते हैं? बैगन. cauliflower. बच्चों, cauliflower को हिंदी में क्या कहते हैं? फूलगोभी. cabbage. बच्चों, cabbage को हिंदी में क्या कहते हैं? पत्ता गोभी. ladyfinger. बच्चों, ladyfinger को हिंदी में क्या कहते हैं? भिंडी. radish. बच्चों, radish को हिंदी में क्या कहते हैं? मूली. onion. बच्चों, onion को हिंदी में क्या कहते हैं? प्याज. garlic. बच्चों, garlic को हिंदी में क्या कहते हैं? लहसुन. bottle gourd. बच्चों, bottle gourd को हिंदी में क्या कहते हैं? घिया. ridged gourd. बच्चों, ridged gourd को हिंदी में क्या कहते हैं? तुरई. pumpkin. बच्चों, pumpkin को हिंदी में क्या कहते हैं? कद्दू. carrot. बच्चों, carrot को हिंदी में क्या कहते हैं? गाजर. lemon. बच्चों, lemon को हिंदी में क्या कहते हैं? नींबू. ginger. बच्चों, ginger को हिंदी में क्या कहते हैं? अदरक. chili. बच्चों, chili को हिंदी में क्या कहते हैं? मिर्च.
P-E-P-P-E-R ग्रीन पेपर। बच्चों, ग्रीन पेपर को हिंदी में क्या कहते हैं? हरी मिर्च। C-A-P-S-I-C-U-M कैप्सिकम। बच्चों, कैप्सिकम को हिंदी में क्या कहते हैं? शिमला मिर्च। S-P-I-N-A-C-H स्पिनिच। बच्चों, स्पिनिच को हिंदी में क्या कहते हैं? पालक। F-E-N-U-G-R-E-E-K-L-E-A-F फेन्यूग्रीक लीफ। बच्चों, फेन्यूग्रीक लीफ को हिंदी में क्या कहते हैं? हरी मेथी। W-H-I-T-E-G-O-O-S-E-F-O-O-T व्हाइट गुसफुट। बच्चों, व्हाइट गुसफुट को हिंदी में क्या कहते हैं? बथुआ। C-O-R-I-A-N-D-E-R-L-E-A-F कोरिएंडर लीफ। बच्चों, कोरिएंडर लीफ को हिंदी में क्या कहते हैं? हरा धनिया। T-I-N-D-A टिंडा। बच्चों, टिंडा को हिंदी में क्या कहते हैं? टिंडा। N-A-T-A-L-P-L-U-M नेटल प्लम। बच्चों, नेटल प्लम को हिंदी में क्या कहते हैं? करोंदा। C-U-C-U-M-B-E-R क्यूकम्बर। बच्चों, क्यूकम्बर को हिंदी में क्या कहते हैं? खीरा। C-U-C-U-M-B-E-R क्यूकम्बर। बच्चों, क्यूकम्बर को हिंदी में क्या कहते हैं? ककड़ी। C-O-R-N कॉर्न। बच्चों, कॉर्न को हिंदी में क्या कहते हैं? मक्का। C-L-U-S-T-E-R-B-E-A-N क्लस्टर बीन। बच्चों, क्लस्टर बीन को हिंदी में क्या कहते हैं? ग्वार की फली। C-U-R-R-Y-L-E-A-F करी लीफ। बच्चों, करी लीफ को हिंदी में क्या कहते हैं? कड़ी पत्ता। J-A-C-K-F-R-U-I-T जैकफ्रूट। बच्चों, जैकफ्रूट को हिंदी में क्या कहते हैं? कटहल। T-U-R-N-I-P टर्निप। बच्चों, टर्निप को हिंदी में क्या कहते हैं? शलजम। M-U-S-H-R-O-O-M मशरूम। बच्चों, मशरूम को हिंदी में क्या कहते हैं? कुकुरमुत्ता। M-I-N-T मिंट। बच्चों, मिंट को हिंदी में क्या कहते हैं? पुदीना। S-W-E-E-T P-O-T-A-T-O स्वीट पोटैटो। बच्चों, स्वीट पोटैटो को हिंदी में क्या कहते हैं? शकरकंद। Y-A-M यैम। बच्चों, यैम को हिंदी में क्या कहते हैं? जिमीकंद। C-O-O-K-I-N-G-P-L-A-N-T-A-I-N कुकिंग प्लांटेन। बच्चों, कुकिंग प्लांटेन को हिंदी में क्या कहते हैं? कच्चा केला। B-E-E-T-R-O-O-T बीटरूट। बच्चों, बीटरूट को हिंदी में क्या कहते हैं? चुकंदर।
BITTERGOURD बिटर गॉड। बच्चों, बिटर गॉड को हिंदी में क्या कहते हैं? करेला। COLCASSIA कोलकैसिया। बच्चों, कोलकैसिया को हिंदी में क्या कहते हैं? अरवी। BEANPOD बीन पॉड। बच्चों, बीन पॉड को हिंदी में क्या कहते हैं? सेमफली। LOTUSSTEM लोटस स्टेम। बच्चों, लोटस स्टेम को हिंदी में क्या कहते हैं? कमल ककड़ी। POTATOPALM पोटैटो पाम। बच्चों, पोटैटो पाम को हिंदी में क्या कहते हैं? रतालू। AMARANTH amaranth। बच्चों, amaranth को हिंदी में क्या कहते हैं? चौलाई। SPRINGONION स्प्रिंग अनियन। बच्चों, स्प्रिंग अनियन को हिंदी में क्या कहते हैं? पत्तों वाले प्याज। MUSTARDGREENS मस्टर्ड ग्रीन्स। बच्चों, मस्टर्ड ग्रीन्स को हिंदी में क्या कहते हैं? सरसों पत्ता। STRIPEDPEDARGOURDS स्ट्राइप्ड पैगोड्स। बच्चों, स्ट्राइप्ड पैगोड्स को हिंदी में क्या कहते हैं? परवल। APPLE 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 means shib। WATERMELON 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 means तरबूज। TAMARIND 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 means zimli। SWEET sweet potato sweet potato means शकरकंद। CUSTARDAPPLE custard apple means शरीफा। STRAWBERRY strawberry means strawberry। STARFRUIT star fruit means karambola। PEAR pear means नाशपाती। SAPODILLA Sapodia means chiku। PRICKLYPEAR prickly pear means कांटेदार नाशपाती। POMEGRANATE pomegranate means अनार। jujube means बेर। pineapple means ananas। papaya means papita। orange means संतरा। mulberry means शहतूत। muskmelon
Muskmelon means खरबूजा. mango, mango. Mango means आम. lyche, lychee. Lychee means lychee. sweet, sweet lime. Sweet lime means मौसम्बी. lemon, lemon means नींबू. kiwi, kiwi means kiwi. jackfruit, jackfruit. Jackfruit means कटहल. guava, guava means अमरूद. date fruit, date fruit means खजूर. coconut, coconut means नारियल. cashews, cashews means काजू. grapes, grapes means अंगूर. blackberry, blackberry means जामुन. wood apple, wood apple means बेल. banana, banana means केला. apricots, apricots means खुबानी. बच्चों, यह बात तो सभी जानते हैं कि फ्रूट हमारी सेहत के लिए कितने ज्यादा फायदेमंद होते हैं. यह बात तो हमें आपको बताने की आवश्यकता है ही नहीं. हम सभी लोगों को जितना भी हो सके उतना ज्यादा फलों का सेवन करना चाहिए. यह हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं क्योंकि इनमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी, विटामिन ए6 और बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं. इसीलिए हमें फलों को अपने भोजन में अवश्य शामिल कर लेना चाहिए. और इस तरह के रोजाना वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे रोजाना आपको नए वीडियो मिलते रहे.